Hey friends, good morning. My name is Harender Jangra, and in this video we will learn how to integrate MDT with SCCM 18.02. So let's start. This is my infrastructure where I installed SCCM server. I have created two virtual machines. Let me show you. This is my Active Directory machine and this is my SCCM machine. I have already configured all required things to configure OSD that I already covered in my last videos. So in this video we just will learn about integration of MDT and other stops. Like first of all, you should know about MDT versions. Like the current version is running 8443, so definitely we will integrate 8443 with the SCCM current branch 1802. You can download this MDT from below link. So in this video we will cover installation of MDT on SCCM machine, and after install MDT we will create a task sequence with MDT, and we will create a task sequence UDI based user driven installation. Means वो आपसे पूछेगा कि क्या क्या steps exactly हम users के लिए दे रहे हैं, कि जब वो installation करते हैं तो उनको क्या क्या स्टेप्स फॉलो करनी पड़ेंगी. लाइक कंप्यूटर नेम डोमेन पे होना चाहिए या वर्क ग्रुप में होना चाहिए, दैट्स इट. तो वो यूडीआई बेस्ड ही पॉसिबल है, और हम एक यूडीआई बेस्ड टास्क सीक्वेंस क्रिएट करेंगे आफ्टर इंस्टॉलेशन ऑफ एमडीटी. तो कैसे हम उसके अंदर मॉडिफिकेशन करते हैं यूडीआई विजार्ड के अंदर, लाइक क्या क्या स्टेप्स आनी चाहिए, क्या क्या नहीं आनी चाहिए, क्या टेक्स्ट दिखे, वो सारी चीज़ें हम मॉडिफिकेशन करेंगे. तो इसके लिए हमें लाइक सबसे पहले वी नीड टू कॉन्फ़िगर आवर इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर ओएसडी इन एससीसीएम. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू इंस्टॉल डीएचसीपी सर्वर दैट आई ऑलरेडी कवर्ड इन माय ओल्ड वीडियोज फॉर ऑपरेटिंग सिस्टम डिप्लॉयमेंट. आफ्टर दैट वी नीड टू कॉन्फ़िगर एटलीस्ट वन अकाउंट फॉर ओएसडी दैट आई ऑलरेडी डन इन माय दिस इंफ्रास्ट्रक्चर. And the third step is enable PXC on DP. This step also I already configured. And fourth one is configure boot image. So definitely after configuration of these items, we need to configure some component. The boot image I already configured. Now we need to configure, like we need to install MDT on SCCM machine, and after that we will create a task sequence with UDI based with MDT. So let's come on our SCCM infra. This is my SCCM server. My site name is IND and my machine name is sccm.ithub.com. सो डेफिनेटली अगर हम एम डी टी को इंटीग्रेट कर रहे हैं तो एम डी टी की जो सोर्स फाइल है वो हमारे पास होनी चाहिए. तो सोर्स फाइल मैंने अपनी फिजिकल मशीन पर कॉपी की हुई है, डाउनलोड की हुई है. लेट्स कॉपी दैट माइक्रोसॉफ्ट डिप्लॉयमेंट टूल किट. दिस इज एम एस आई बेस्ड इंस्टॉलर फाइल. सो let's create a folder. Let me create one more folder MDT with name MDT. I'm sorry, OSD. You can create any folder. MDT. And here I will create one more folder. MDT installer file 8443.
So it's simply, what do you need to install MDT? You just need to right click on this or click on install tab, just click on next, I accept, click on next, just simply click on next and click on install. Yes. Once it will install, click on finish tab, just click on close your SCCM console. After that, you just need to open config MGR integration. Actually abhi tak humne just MDT ko just install kiya hai. Now we will integrate this MDT with SCCM server so that it can work with SCCM server. So how can you do this? Just right click on this configure MGR integration and open with run as administrator. Make sure these options should be selected. Install the MDT extension for config MGR and below one, both one. And your site server name and site code should be come there. Just click on next, finish. That's it. We have integrate our MDT with SCCM server. So how can we verify? Open your SCCM console, click on software library, expand your operating system and right click on your task sequence. So this option should come, create MDT task sequence. So we have successfully configured, installed SCCM MDT on SCCM machine. Now we will create a task sequence with UDI based. So definitely what we need to do, hum yahan pe ek UDI based with MDT ek task sequence create karne ja rahe hain. So how it's possible? To sabse pehle to aapko aapke paas ye component configured hone chahiye, like operating system image and boot image. This should configure agar aap in boot image ko use karna chahte ho. And I think I didn't configure these one, so let me open these, let me configure these boot image, enable command support data source and apply. Yes, next, next. एक्चुअली मेरे पास शोस फाइल भी होनी चाहिए विंडो 10 की, जिसके थ्रू मैं एक टास्क सीक्वेंस विंडो 10 को या जो भी ओएस आप डिप्लॉय करना चाहते हो उसका शोस मीडिया आपके पास होना चाहिए. तो मैं एक बार शोस मीडिया को कॉपी कर लेता हूँ सी ड्राइव में. द शोसेज ओएसडी मैं यहाँ पे ISO को माउंट कर लेता हूँ, ISO को कॉपी कर लेता हूँ. उसके बाद उसको माउंट करके मैं एक जस्ट फोल्डर बना के उस इसके मीडिया को वहाँ पे कॉपी कर देता हूँ. Yeah, this has been completed. So just click on close button, click on OK. If you want to configure your x86 boot image as well, so simply right click on this and configure it. So as of now, I just configured
64 boot image. I don't want to configure x86 32-bit boot image. So my data also has been copied. Right click on this. In Windows 10 and Windows Server 2012, you directly can mount any ISO file. Just right click on this and copy this media to a particular folder. So I have copied this media and go to OSD folder and write your name win10 1803 media. So paste those items here. So I have copied the media and now let's share this folder. Sources naam ka jo folder banaya maine usko share nahi kiya abhi. Let me share this folder. Everyone should have read permission and add your account SCCM admin where you want to give rights and add one more account named system, and these accounts should have full rights in this folder. Apply, okay, okay, close. So guys, I'm just going to add a install image, operating system image. You can right click on and you can create a folder. So if you want to add image in root, just simply right click on this and add operating system image. Make sure aapko yahan pe UNC path dena hai, like scccm /sources/osd/win10media/sources folder ke andar aapko install.vim aapko exactly ye path dena hai yahan pe install.vim. Just next यहाँ पे आपको फ्रेंडली नेम देना है जो आप डिस्प्ले करवाना चाहते हो वहाँ पे, लाइक मैं यहाँ पे विंडो 10 प्रोफेशनल 1803 x64. जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लिक ऑन क्लोज. लेट मी डिस्ट्रीब्यूट द कंटेंट. नेक्स्ट ऐड डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट. Next, next, close. So I have configured boot image and I have configured 1803 install image. So now I am just going to create a new task sequence. So how I can create a task sequence with MDT based and UDI wizard. So right click on this, create MDT task sequence. Here we need to choose client task sequence. Just click on next. Here you can enter any task sequence name like Windows 10 professional, or you can provide any like friendly name a Windows client machines, or iske andar just click on next. Here we have option ki machine install hone ke baad, OS install hone ke baad kisi vrgroup mein jaye ya kisi domain pe add ho aur us domain mein kisi particular OU mein jaye. To just simply aapko yahan pe join a domain, आपको यहाँ पे डोमेन नेम प्रोवाइड करवाना है लाइक itihub.com.
सेट, क्लिक ऑन सेट बटन। यहाँ पे आपको फिर से आपका डोमेन नेम ithub/sccmadmin जिसको राइट्स हैं डोमेन पे ऐड करवाने के, जस्ट क्लिक ऑन ओके। व्हाट शुड बी द नेम, लाइक ऑर्गेनाइजेशन नेम क्या होना चाहिए, आपका एड लोकल एडमिन जो अकाउंट क्रिएट होगा उसका क्या पासवर्ड रहे, या आप चाहते हो कि लोकल अकाउंट जो है डिसेबल रहे, तो आप ऊपर वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। सो आई वांट टू इनेबल दिस अकाउंट एंड आई हैव सेट द पासवर्ड, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। क्या ये टास्क सीक्वेंस कैप्चर करने के लिए यूज किया जाएगा या विल नेवर बी यूज टू कैप्चर एन इमेज, सो आई विल सेलेक्ट फर्स्ट ऑप्शन, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, इफ़ यू वांट टू ऐड योर ऑलरेडी क्रिएटेड बूट इमेज यू कैन ऐड, यू कैन जस्ट क्लिक ऑन ब्राउज एंड चूज योर ऑलरेडी क्रिएटेड बूट इमेज। अगर आप कोई नई बूट इमेज क्रिएट करना चाहते हो सेलेक्ट दिस ऑप्शन और प्रोवाइड द पाथ वेर यू वांट टू स्टॉप। सो एज ऑफ नाउ आई जस्ट वांट टू यूज माई बूट इमेज x64, सो आई हैव सेलेक्टेड दिस, क्लिक ऑन नेक्स्ट। अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे आती है, जब हम MDT इंटीग्रेट करते हैं, MDT इंटीग्रेट करने के बाद जब हम MDT के साथ टास्क सीक्वेंस क्रिएट करते हैं तो हमें दो चीज़ें क्रिएट करनी पड़ती हैं, MDT डिप्लॉयमेंट टूल किट पैकेज और MDT सेटिंग पैकेज, राइट। तो अगर आपने वो ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है तो चूज दिस ऑप्शन क्रिएट इन सॉरी चूज दिस ऑप्शन स्पेसिफाई एन एग्जिस्टिंग MDT पैकेज और उस पैकेज का पाथ दे दो। बट अभी के लिए मैंने कोई भी MDT का पैकेज क्रिएट नहीं किया है, तो मैं सेकंड ऑप्शन को सिलेक्ट करूँगा, क्रिएट ए न्यू MDT फाइल पैकेज। लेकिन मेक श्योर आपको जो पाथ देना है वो UNC पाथ देना है, और UNC पाथ आपको कैसे देना है, आपको अपनी की जो ड्राइव है लाइक सोर्सेज के अंदर, OSD के अंदर, MDT के अंदर, मैं यहाँ पे दो फोल्डर एम्प्टी फोल्डर दो फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, MDT टूल किट पैकेज और एक फोल्डर और क्रिएट कर लेता हूँ मैं अभी, MDT सेटिंग्स पैकेज। तो मैं इन दोनों पैकेज को यूज करूँगा और मैं अपना नया पैकेज क्रिएट करूँगा और इस पर्टिकुलर फोल्डर पे वो पैकेज क्रिएट होगा, SCCM सोर्सेज OSD MDT एंड MDT टूलकिट पैकेज। तो यहाँ पे मेरा पैकेज क्रिएट होगा, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। क्या नाम हो उसका, लाइक सेम थिंग वर्जन आप कोई भी दे सकते हो, लाइक जो भी आपका वर्जन है, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। स्पेसिफाई एन एग्जिस्टिंग OS इमेज, विच इमेज यू वॉन्ट टू डिप्लॉय विद दिस टास्क सीक्वेंस। सो आई हैव ऑलरेडी एडिड ए इंस्टॉल इमेज फॉर विंडो 10 प्रोफेशनल 1803, सो जस्ट प्रोवाइड दैट, नेक्स्ट। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि विच वर्जन विच एडिशन यू वॉन्ट टू डिप्लॉय विद दिस टास्क सीक्वेंस, सो आई विल सेलेक्ट विंडो 10 प्रो फॉर वर्क स्टेशन, यू कैन सेलेक्ट एनी, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। अब हमारे पास दो ऑप्शन है, परफॉर्म ए जीरो टच इंस्टॉलेशन एंड सेकंड परफॉर्म ए यूजर ड्राइवन इंस्टॉलेशन। एक्चुअली जीरो टच इंस्टॉलेशन का मतलब होता है कि अनअटेंडेड, आपको जस्ट टास्क सीक्वेंस सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देना है, सब कुछ आपको रेडी मिलेगा, यू डोंट नीड टू चूज एनी ऑप्शन, यू डोंट नीड टू क्लिक एनीवेयर। लेकिन यूजर ड्राइवन इंस्टॉलेशन के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ ऑप्शंस जो आपने सेट किए हैं वो चूज करने पड़ेंगे। लाइक हम चाहते हैं एक डेस्कटॉप इंजीनियर जब भी OS डिप्लॉय करे हमारे SCCM के साथ, SCCM के थ्रू, तो उससे कुछ इनपुट्स मांगे, लाइक कंप्यूटर नेम क्या रहे, किस OU में जाए वो, ठीक है, और कौन से पार्टीशन में ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करे, तो ये सारी चीज़ें हम डेस्कटॉप सपोर्ट इंजीनियर के उस पर छोड़ना चाह रहे हैं, तो आप सेलेक्ट करोगे परफॉर्म ए यूजर ड्राइवन इंस्टॉलेशन, सो जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। यहाँ पे हम यूजर ड्राइवन इंस्टॉलेशन लेंगे क्योंकि हम UDI बेस्ड एक टास्क सीक्वेंस क्रिएट करने जा रहे हैं, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट।
अभी आपसे पूछ रहे हैं स्पेसिफाई एन एग्जिस्टिंग कॉन्फ़िग एमजीआर क्लाइंट पैकेज, जस्ट क्लिक ऑन ब्राउज और आपका जो ऑलरेडी कॉन्फ़िगर्ड है जो क्लाइंट का पैकेज उसको ऐड करवा दो, क्लिक ऑन दैट, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। अभी यहाँ से आपसे पूछ रहे हैं यूएसएमटी पैकेज, एक्चुअली जब आप एमडीटी क्रिएट करते हो या आपका ऑलरेडी एक यूएसएमटीपी पैकेज है तो आप उसको भी ऐड करवा सकते हो, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। अभी हमारे पास पहले हमने एमडीटी टूलकिट पैकेज बनाया था, अब हम टूलकिट एमडीटी सेटिंग पैकेज क्रिएट करने जा रहे हैं, क्रिएट ए न्यू सेटिंग पैकेज, क्योंकि अभी तक मैंने क्रिएट नहीं किया है। तो मैंने एक ऑलरेडी एमपीटी फोल्डर वहाँ पे सेम लोकेशन पे बनाया हुआ है, तो मैं जस्ट उसका पाथ दे देता हूँ, ओएसडी एमडीटी एंड एमडीटी सेटिंग पैकेज। तो यहाँ पे मेरा सेटिंग का पैकेज क्रिएट होगा, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। क्या नाम देना है आपको, सिंपली आप कोई भी नाम दे सकते हो। नेक्स्ट, नो सब्सक्राइब इज रिक्वायर्ड, नेक्स्ट एंड दिस इज योर समरी, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। जस्ट क्लिक ऑन फिनिश। तो गाइज अभी आप हमने क्या किया हुआ था, दो एमपीटी फोल्डर क्रिएट किए थे, कहाँ पे, सोर्सेज फोल्डर के अंदर ओएसडी एमडीटी एंड एमडीटी सेटिंग पैकेज एंड एमडीटी टूलकिट पैकेज। लेकिन अभी हम देखेंगे कि एमडीटी टूलकिट पैकेज के अंदर काफ़ी सारे फोल्डर्स और भी आ चुके हैं, मतलब एक एमडीटी टूलकिट पैकेज क्रिएट हो चुका है। इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, बहुत सारी स्क्रिप्ट्स होती हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं ओएस को डिप्लॉय करने के लिए, ठीक है, कुछ टूल्स अवेलेबल होते हैं जो हम यूज कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो एज ऑफ नाउ उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर लाइब्रेरी पे जाना है आपको, एप्लीकेशन मैनेजमेंट आपको एक्सपेंड करना है, क्लिक ऑन पैकेज। तो यहाँ पे आप देखोगे एमडीटी सेटिंग पैकेज एंड एमडीटी टूलकिट पैकेज, अभी तक ये डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए हैं हमने, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूट करने से पहले हम कुछ चेंजेज कर लेते हैं, क्या चेंजेज। अभी मैंने आपको बताया था वी हैव क्रिएटेड यूडीआई बेस्ड टास्क सीक्वेंस, यूडीआई बेस्ड मीन्स यूजर ड्राइवन इंस्टॉलेशन, मतलब वो यूजर्स से इनपुट पूछेगा ड्यूरिंग ओएस इंस्टॉलेशन कि क्या क्या सेलेक्ट करना है, व्हाट वुड बी द कंप्यूटर नेम एंड विच डोमेन यू वांट टू ज्वाइन, वेयर पर्टिकुलर विच पर्टिकुलर ओयू यू वांट टू सेलेक्ट, सो ऑल दीज ऑप्शंस वी वांट टू सेट फ्रॉम आवर टास्क सीक्वेंस, सो दैट ये पूछे ड्यूरिंग डिप्लॉयमेंट ऑफ ओएस। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली मैं आपको बता देता हूँ, जहाँ पे आपने सोर्सेज फोल्डर, ओएसडी फोल्डर, एमडीटी, इसके अंदर जो सेटिंग पैकेज, सॉरी टूलकिट पैकेज के अंदर आपने स्क्रिप्ट्स फोल्डर ओपन करना है, और यहाँ पे एक स्क्रिप्ट्स अवेलेबल होती है UDI wizard_config.xml, दिस इज ए XML फाइल जो आपकी सारी चीज़ों को कन्फिगर करती है, सेव रखती है कि क्या क्या पूछे क्या क्या ना पूछे, राइट। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ओपन करते हैं UDI wizard designer, हम राइट क्लिक करके इसको टास्क बार में ऐड करवा लेते हैं और इसको ओपन करते हैं। आपसे ओपन पे, आपको ओपन पे क्लिक करना है और आपको किस पर्टिकुलर फाइल का पाथ देना है, मैंने अभी आपको एक फाइल दिखाई है सोर्सेज फोल्डर के अंदर, ओएसडी के अंदर, लेट मी ब्राउज दिस फोल्डर बिकॉज वी वुड रिक्वायर यूएनसी पाथ, सोर्सेज ओएसडी एमडीटी एमडीटी टूलकिट पैकेज एंड स्क्रिप्ट्स। सो यहाँ पे UDI wizard_config.xml, दिस इज XML फाइल दैट वी नीड टू ओपन विद UDI डिजाइनर। सो
required config. Just click on open. Yeah. तो आप देख सकते हो ये यहाँ पे तीन ऑप्शन दे रहा है मुझे, स्टेज ग्रुप न्यू कंप्यूटर, स्टेज ग्रुप रिफ्रेश, स्टेज ग्रुप रिप्लेस. तो आप किस सिनेरियो में उस विजार्ड को चेंज करना चाहते हो, कस्टम करना चाहते हो? तो मैं चाहता हूँ न्यू कंप्यूटर के लिए जो मैं डिप्लॉयमेंट लगाऊँ, मीन्स फॉर अननोन मशीन्स. तो आप इसको एक्सपेंड करो, तो इसके अंदर आप ऑप्शंस देखोगे कि ये ऑप्शंस एक्चुअल में हमें वो डिस्प्ले करेगा ड्यूरिंग ओएस डिप्लॉयमेंट. लाइक सबसे पहला वेलकम पेज, वेलकम पेज पे आप क्लिक करो और वेलकम पेज पे आप जब क्लिक करोगे और आप कॉन्फ़िगर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो ये वेलकम पेज आएगा जिसमें वो बताएगा आपको वेलकम टू द डिप्लॉयमेंट विजार्ड. तो आप सिंपली यहाँ पे चेंज कर सकते हो, राइट. तो आप चाहते हो कि यहाँ पे वेलकम पेज कुछ और दिखाए, जो भी मैसेज आप डिस्प्ले करवाना चाहते हो वो डिस्प्ले, वो मैसेज आप यहाँ पे टाइप करो, ठीक है. और उसके बाद आप चाहते हो अनलॉक, इसको लॉक कर दो ताकि कोई चेंज ना कर पाए, राइट. तो ये मैसेज आपको डिस्प्ले होगा वहाँ पे. That's it. तो अगर आप चाहते हो कि ये पेज ना आए तो जस्ट सिंपली राइट क्लिक करो इस पेज के ऊपर और रिमूव आइटम कर दो, ठीक है. लेकिन मैं चाहता हूँ ये पेज आए. सेकंड ऑप्शन है बिट लॉकर. बिट लॉकर ऑप्शन पे क्लिक करो और कॉन्फ़िगर ऑप्शन पे सेलेक्ट करो. तो बिट लॉकर पेज के अंदर हमें क्या क्या वो डिस्प्ले करेगा, सबसे पहला पेज स्क्रीनशॉट. तो इस तरीके से स्क्रीनशॉट वो हमें शो करेगा. लाइक उसमें ऑप्शन आएंगे इनेबल बिट लॉकर और दिस वन. सो अगर आप चाहते हो कि किसी ऑप्शंस को हटाना चाहते हो तो जस्ट आप उस ऑप्शन को चेंज कर सकते हो, उसकी वैल्यू को चेंज कर सकते हो और क्या बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड रहे क्या ना रहे वो सारी चीज़ें आप सेट कर सकते हो. अगर आप चाहते हो बिट लॉकर का ऑप्शन आए ना तो जस्ट राइट क्लिक करो और रिमूव आइटम पे क्लिक कर दो. तो मैंने जस्ट अभी इसको वो कर दिया है. वॉल्यूम, वॉल्यूम बटन मैं चाहता हूँ वॉल्यूम पे क्लिक करके कॉन्फ़िगर करना कि एक्चुअल में क्या दिखाएगा पेज स्क्रीनशॉट पे. एक्चुअल में इस तरीके से मुझे दिखाएगा इमेज सिलेक्शन कि कौन सी इमेज आपको इंस्टॉल करनी है, किस पार्टीशन में इंस्टॉल करनी है, वो सारी चीज़ें. क्लिक ऑन इमेज कॉम्बो बिहेवियर. तो यहाँ पे आप देखोगे कि एक्चुअल में ये नाम आएगा जो आपका ड्रॉप डाउन में नाम मिलेगा यहाँ पे विंडोज 7 RTM. तो दिस इज़ द नेम जो आपका ड्रॉप डाउन में नाम मिलेगा. अगर आप इसको चेंज करना चाहते हो सिंपली राइट क्लिक करो और एडिट आइटम करो और यहाँ पे आप सिंपली नाम दे दो लाइक विंडोज 10 1803x64, जो भी आप नाम देना चाहते हो यहाँ पे आप दे दो लाइक विंडोज 10 1803 प्रोफेशनल X64. तो ये जो मेरा इंडेक्स इमेज नेम है मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ एक नोटपैड फाइल में, राइट.
और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है आर्किटेक्चर लाइक AMD 64 बिट इंडेक्स, कौन सा इंडेक्स आपको लाइक ये मेरा इंडेक्स नेम था 10, मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ से है ये। क्लिक ऑन ओके और इस पर आप राइट क्लिक करो और सेलेक्ट एन ऑपरेटिंग सिस्टम इमेज पे क्लिक करो, तो यहाँ पे आपकी वो इमेज एक्चुअल में डिस्प्ले होगी जो इमेज आपने ऐड करवाई हुई है वहाँ पे, राइट। लेकिन एज ऑफ नाउ आई एम अनेबल टू शो एनी इमेज, ओके वी विल डू दिस लेटर। तो हमने जस्ट नाम सेलेक्ट किया है यहाँ पे। नेक्स्ट है वॉल्यूम कॉम्बो बिहेवियर, तो इसके अंदर आपको क्या दिखाएगा वो एक्चुअल में, यूजर डाटा बिहेवियर, इसके अंदर आप जाओ नीचे, तो यहाँ पे ये आपसे ऑप्शन मांगेगा फॉर्मेट ड्राइव, फॉर्मेट क्लीन ऑल डाटा ऑन टारगेट वॉल्यूम ड्यूरिंग इंस्टॉल। तो एक्चुअल में जब स्टार्टिंग में आप इस पे ध्यान दोगे तो यहाँ पे ये ऑप्शन आता है फॉर्मेट क्लीन ऑल डाटा ऑन द टारगेट वॉल्यूम ड्यूरिंग इंस्टॉल। अगर आप चाहते हो ये ऑप्शन मार्क रहे और कोई भी चेंज ना कर पाए तो जस्ट उसको वहाँ से मार्क करके आप लॉक कर दो, इस पे इसको मार्क कर दो और इसको लॉक कर दो। लॉक मीन्स इसको अब कोई चेंज नहीं कर पाएगा, राइट। और फिर आपसे तो ठीक है हमने ये ऑप्शन चेंज कर लिए, क्लिक ऑन फ्लो। आगे है आपका सेलेक्ट टारगेट, जस्ट सेलेक्ट दिस ऑप्शन, क्लिक ऑन कॉन्फिगर टैब, पेज स्क्रीन लाइक वो सी मैसेज कैप्चर, एक्चुअली ये कैप्चरिंग पर्पज से है तो हम नहीं चाहते कि ये ऑप्शन आए, तो जस्ट राइट क्लिक ऑन दिस एंड रिमूव आइटम्स। डिप्लॉयमेंट ठीक है, न्यू कंप्यूटर डिटेल, एक्चुअल में न्यू कंप्यूटर डिटेल पे क्लिक करोगे, कॉन्फ़िगर पे जाओगे, पेज स्क्रीनशॉट क्या आएगा आपसे, एक कंप्यूटर नेम पूछेगा, आप चाहते हो कंप्यूटर नेम हमसे पूछे, ठीक है, आपसे पूछेगा कि किस OU के अंदर आपको मशीन्स मूव करवानी है, लाइक आपने डोमेन पे ज्वाइन करवानी है वर्क ग्रुप में, अगर डोमेन पे ज्वाइन करवानी है तो किस पर्टिकुलर OU में आपको वो मशीन ऐड करवानी है। आप यहाँ पे OU ऐड करवा सकते हो, तो वो सारे OU जो आप यहाँ पे ऐड करवाओगे यूजर्स को ड्यूरिंग OS डिप्लॉयमेंट दिखेंगे। कंप्यूटर नेम सेटिंग, कंप्यूटर नेम सेटिंग जो है आपसे लाइक क्या क्या पूछेगा वो, नेटवर्क डिटेल्स, नेटवर्क डिटेल्स में आपको डोमेन एंड OU, जस्ट क्लिक ऑन दिस, क्लिक ऑन ऐड डोमेन, कि आप चाहते हो अगर डोमेन पे ऐड होना आपको यहाँ पे आपके डोमेन नेम का डिटेल्स प्रोवाइड करवानी पड़ेंगे लाइक ITHub.com, क्लिक ऑन ओके। तो जैसे ही आप आपका डोमेन नेम प्रोवाइड करवाओगे राइट क्लिक ऑन दिस सर्च डोमेन फॉर OU, तो यहाँ पे आपसे वो आपके OU को फाइन कर देगा, तो जस्ट उन OUs को जो है सेलेक्ट कर लो जिस OU के अंदर भी आप चाहते हो कि आपकी मशीन्स आए, लाइक मैं चाहता हूँ कि एक SCCM नाम का OU बना हुआ है और मेरी जो मशीन्स है डोमेन पे ज्वाइन होने के बाद SCCM नाम के OU में आ जाए। और अगर आप चाहते हो यहाँ पे कोई और भी OU बनाना लाइक DSA.txt, लेट मी क्रिएट दिस, मैं चाहता हूँ एक OU और बना लेता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरी वो मशीन्स को ड्रैग एंड ड्रॉप के अंदर वहाँ पे ऑप्शन दे कि आप इस पर्टिकुलर OU में भी अपनी मशीन्स को मूव करवा सकते हो और इस पर्टिकुलर OU में भी मशीन्स को मूव करवा सकते हो। जस्ट क्रिएटेड ए सर्वर, विंडोज 10, दैट्स इट। आपको यहाँ पे जस्ट राइट क्लिक करना है सर्च OU,
विंडोज 10 एंड सर्वर। तो मेरे पास एक्चुअल में ये तीन ओयू के लिए पूछेगा वहाँ पे, ड्रैग एंड ड्रॉप जब आप करोगे यहाँ पे डोमेन के अंदर ओयू, तो ड्रैग एंड ड्रॉप जब आप करोगे तो आपसे तीन ओयू की डिटेल्स मांगेगा वो, और डिटेल्स पूछेगा कि किस ओयू में आप पर्टिकुलर मशीन्स को मूव करवाना चाहते हो, ऐड करवाना चाहते हो। अगर आप चाहते हो इनको कुछ ऊपर नीचे तो सिलेक्ट करो और मूव अप, राइट, विंडोज 10। उसके बाद है आपको वर्क ग्रुप सेटिंग्स, आप वर्क ग्रुप में नहीं चाहते और आप चाहते हो कि डोमेन वाला ऑप्शन ही वो रहे, डोमेन ज्वाइन क्रेडेंशियल्स, आप इस पे जाओ और यहाँ पे आप डोमेन नेम प्रोवाइड करो आपका, लाइक ithub.com, यूजर नेम टेक्स्ट बॉक्स, ओके आई थिंक वी नीड टू राइट हियर स्लैश यूजर नेम। यहाँ पे हम पासवर्ड डाल सकते हैं जो पासवर्ड हमारा डोमेन पे ज्वाइन होने के लिए यूज़ किया जाएगा। इन ऑप्शंस को आप अनमार्क कर सकते हैं, इनेबल एक्टिव डायरेक्टरी क्रेडेंशियल्स चेक ड्यूरिंग डिप्लॉयमेंट इट विल नॉट चेक इट्स क्रेडेंशियल्स। सो आपको यहाँ पे आपका डोमेन नेम एंटर करने के बाद आपको अपना यूज़र नेम प्रोवाइड करवाना पड़ेगा, लाइक ithub.com/sscmadmin, राइट, और आपको लॉक कर देना है यहाँ पे, दैट्स इट। उसके बाद आपको क्लिक ऑन फ्लो, यूज़र डिवाइस एफिनिटी एडमिनिस्ट्रेटिव पासवर्ड मैं नहीं चाहता, आप इसको हटा दो, यूज़र डिवाइस एफिनिटी आप नहीं चाहते हो रिमूव कर दो, लैंग्वेज आप नहीं चाहते, बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश लैंग्वेज है, इंस्टॉल प्रोग्राम आप चाहते हो क्लिक ऑन इंस्टॉल प्रोग्राम, क्लिक ऑन कॉन्फ़िगर। एक्चुअल में इंस्टॉल प्रोग्राम कैसे पेज दिखेगा आपसे, आप कुछ ऑप्शन सेट कर सकते हो यूज़र एंड पे कि कौन कौन सी एप्लीकेशन यूजर सेलेक्ट करे ड्यूरिंग ओएस डिप्लॉयमेंट, लाइक इस तरह से आपने एक ग्रुप बना लिया, लाइक एमएस एप्लीकेशंस नाम का एक ग्रुप है और इसके अंदर एक सब ग्रुप है जनरल नाम से, उसके अंदर आपने ये एप्लीकेशंस पैकेज ऐड करवा दिए हैं, तो आप वहाँ पे जितने भी पैकेज आप ऐड करवाना चाहते हो ऐड करवा सकते हो ड्यूरिंग ओएस डिप्लॉयमेंट। यूज़र कैन सेलेक्ट, अगर यूज़र सेलेक्ट करता है तो वो एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगी, अदरवाइज वो सेलेक्ट नहीं करते हैं तो वो इंस्टॉल नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है ग्रुप ऐड करवा सकते हो और उसके अंदर एप्लीकेशन ऐड करवा सकते हो, लाइक बाय डिफ़ॉल्ट एक जनरल सॉफ्टवेयर नाम का ग्रुप होता है उसके अंदर सैम्पल एप्लीकेशन नाम का ग्रुप होता है। तो मैं यहाँ पे जस्ट क्या कर रहा हूँ, इसको रिमूव कर देता हूँ और मैं यहाँ पे एक और ऐड करवा लेता हूँ, ऐड सॉफ्टवेयर ग्रुप, ठीक है। मैंने नाम दे दिया है यहाँ पे लाइक माइक्रोसॉफ्ट एप्लीकेशन, राइट, क्लिक ऑन ओके। तो जनरल सॉफ्टवेयर को भी आप चेंज कर सकते हो, लाइक एडिट कर सकते हो कोई भी आप इसका नाम, लाइक रिक्वायर्ड सॉफ्टवेयर लिस्ट, इसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट एप्लीकेशन। अगर इसके अंदर आप इस ग्रुप के अंदर आप कोई भी एप्लीकेशन ऐड करना चाहते हो जस्ट राइट क्लिक करो ऐड सॉफ्टवेयर ग्रुप, ऐड सॉफ्टवेयर टू ग्रुप, इसके अंदर आप सेलेक्ट करो ऐड आई वांट टू ऐड पैकेज और आई वांट टू ऐड एन एप्लीकेशन। तो अगर आप अभी ये ऑप्शन इसलिए हाईलाइट नहीं हो रहा क्योंकि हमने कोई एप्लीकेशन क्रिएट ही नहीं की है, तो जस्ट आप नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पे वो आपसे पूछेगा कि कौन सी 32 बिट के लिए 64 के लिए, मैं चाहता हूँ 64 के लिए, तो वो आपसे सर्च करेगा यहाँ पे अगर आपकी कोई पैकेज वगैरह यहाँ पे बना हुआ है तो, अभी कोई पैकेज नहीं बना हुआ है इसलिए इट्स नॉट शोविंग, तो मैं जस्ट इसको कैंसिल कर रहा हूँ। लेकिन अब मैं फर्दर मेरी नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि मैं अपनी कुछ एप्लीकेशन क्रिएट करने के बाद यहाँ पे कैसे ऐड करवा सकता हूँ, राइट, जस्ट क्लिक ऑन फ्लो। तो ये मेरी समरी, ये मेरा समरी पेज होगा जहाँ पे मुझे डिटेल्स दिखाएगा लाइक कॉन्फ़िग, तो इस तरीके से अब
आपने जो भी मॉडिफिकेशन करना था वो आपने कर लिया. नाउ यू वांट टू सेव दिस मॉडिफिकेशन. तो हाउ कैन यू सेव दिस? जस्ट क्लिक ऑन सेव बटन. वैल्यू कैन नॉट बी नल. पैरामीटर नेम, आउटपुट फाइल नेम. Which one it's showing? मैं एक बार मैंने इसको फाइल को सेव कर दिया कहीं और डेस्कटॉप पे मैंने सेव कर दिया है, राइट. तो अब जो ये मेरी फाइल है मैं इसको कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ. सोर्सेज ओएसडी एमडीटी, एमडीटी टूलकिट पैकेज और इसके अंदर स्क्रिप्ट्स, राइट. और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ रिप्लेस. दैट्स इट. नाउ यू नीड टू अपडेट योर दिस पैकेजेस. सो सेलेक्ट दीज योर आइटम्स, राइट क्लिक ऑन दिस अपडेट डीपी. सो अगर आप अपडेट करते हो तो उनको, जो फाइल हमने चेंज किए हैं उनको भी अपडेट कर देते हैं. उसके बाद हम कंटेंट को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं दोनों आइटम्स को. नेक्स्ट नेक्स्ट क्लोज. प्रिंटिंग सिस्टम इमेज हो चुकी है हमारी, राइट. वी हैव ऑलरेडी क्रिएटेड ए टास्क सीक्वेंस विद एमडीटी. सो अभी हम इसको डिप्लॉय कर देते हैं. राइट क्लिक ऑन डिप्लॉय, क्लिक ऑन ब्राउज ऑल अननोन सिस्टम. नेक्स्ट ओनली मीडिया एंड पीएक्सी. जस्ट नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट. बाय डिफॉल्ट नेक्स्ट नेक्स्ट एंड क्लिक ऑन क्लोज. मेक श्योर कि आपने जो कंटेंट डाले हैं वो सारे डीपी पे हैं. जस्ट क्लिक ऑन पैकेज. यूएसएमटी, यूएसएमटी पैकेज नहीं है तो मैं इसको भी डिस्ट्रीब्यूट कर देता हूँ. डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट क्लोज. ठीक है, हम टेस्ट करते हैं इस यूडीआई बेस्ड टास्क सीक्वेंस को. लेट मी क्रिएट ए न्यू वर्चुअल मशीन्स. विंडोज 10 टेस्ट यूडीआई टीएस विन 10. Click on next, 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 click on bridge, next, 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 customize hardware, network adapter, that's it, finish. ओके, आपको जस्ट क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज और ओपन करनी है. F12 प्रेस करना है. इफ योर मशीन इज नॉट गेटिंग बूट विद योर SCCM सर्वर, ट्रबल शूट इट. Like it's not obtaining any IP address. So first of all we will check the services.msc DHCP service and WDS service. DHCP server, right. Windows deployment. I'm sorry, I forgot it one thing. That was very important thing. I didn't enable PXC on DP. So how it's possible without enable DP? So just click on administration, click on DP, right click on your DP, click on properties,
click on PXE tab, enable PXE, just click on yes, mark these options and provide your password. Just click on apply and click on OK. So in background it will install WDS role. In silent mode it will not ask us to provide any input. So wait for these items. Great, the WDS came down. और अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे जस्ट हमें कुछ कॉन्फ़िगरेशंस लाइक कुछ चीज़ें चेक करनी है विंडोज़ डिप्लॉयमेंट सर्विसेज के अंदर, सो दैट इट कैन बूट विद DHCP, बिकॉज बोथ आर ऑन द सेम सर्वर, DHCP एंड WDS सर्वर. सो लेट्स ओपन WDS, एक्सपेंड योर सर्वर, राइट क्लिक ऑन योर सर्वर, क्लिक ऑन प्रॉपर्टीज, PXE response, respond to all client computer, and right, these options should be selected. Just click on apply. Okay, click on OK. Now open services.msc and restart your Windows deployment service as well. So open your machine and what happened? Architecture, the details show it's getting boot. PXE boot about it, booting to next device. Okay. Let us find some thing like program files, Microsoft Configuration Manager. No advertisement found. Unknown request app, request using architecture, getting boot action for unknown machines. No advertisement found with this. Getting boot actions. Okay. Advertisement found. Okay, actually उसका जो MAC address generate हो चुका है इस machine का, और हमने जो task sequence deploy किया हुआ था वो हमने एक unknown machines पे किया हुआ है, right? तो यहाँ पे आप
boot about. Okay, let us create a new template for this, क्योंकि इस मशीन की मे बी हो सकता है कि एंट्री आ गई होगी और ये उसको अभी नहीं समझ रहे हैं, दैट्स वाई इट्स नॉट शोविंग एनी टास्क सीक्वेंस. ओके, आई थिंक वहाँ पे ये हमारी जा रही है एसएमएस बूट x64 अबाउट पीएक्सी, राइट. तो इसका मतलब है कि वी नीड टू सेट
advertisement found. Okay, device is not in the database. So this is not a problem. This device is not in database. So the problem is anything else. TFTP download SMS boot x64 about pxc.com booting to the next device. Let's find some way. SMS boot x64 about pxc. The boot image is not distributed on DP. So right click on this, click on distribute content, just click on next, distribution point, click on OK, just click on next, next, close. The problem was with boot image, क्योंकि ये boot image content, इसके content DP पे distributed ही नहीं थे. That's why it's creating problem and our OS is not able to boot. So, और हमने इसी boot image का path दिया हुआ है. Let's wait for distribution and hope it will resolve. Great. Just right click on this. Great. यहाँ पे आप देख रहे हो, it's again asking for F12. One moment. Finally, it's getting boot. And अभी आप देख रहे हो यहाँ पे it's getting boot from 192.168.0.105 means this is our SCCM server and the boot image SMS image IND005 boot IND0005 तो which is the boot image आप देख सकते हो इसकी image ID same है. हमने दो मशीन सभी स्टार्ट किए हैं यहाँ पे. Here it's asking password जो आपने PXC enable करते time जो set किया था. Click on next. यहाँ पे ये हमें बता रहा है कि Windows client machines. This is the task sequence. Just click on next.
Now it should ask something like some inputs from us. What's it's doing? It's running action use toolkit package. Actually, it's downloading, and after that, it will use this package, toolkit package. ग्रेट, आप देख सकते हो यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम डिप्लॉयमेंट, ये सबसे पहले हमें वही टेक्स्ट दिखा रहा है जो हमने मॉडिफाई किए थे, लाइक हेलो एवरीवन, वेलकम, प्लीज़ क्लिक ऑन नेक्स्ट. सो जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट. यहाँ पे आप देख रहे हो इमेज सिलेक्शन, ये हमसे इमेज सिलेक्शन के अंदर वही ऑप्शन दिखा रहा है जो हमने यूडीआई विजार्ड, मतलब आपको मैं दिखा देता हूँ. यहाँ पे UDI के अंदर आप देख रहे हो, यहाँ पे वॉल्यूम के अंदर कॉन्फ़िगर पे जाओगे तो आपसे इमेज कॉम्बो बिहेवियर, ये नाम एक्चुअल में वो आपको वहाँ पे दिखा रहे हैं जो भी नाम आपने वहाँ पे सेट किया था. और वॉल्यूम सी आप देख रहे हो ये ऑप्शन सिलेक्टेड है और आप सेलेक्ट नहीं कर पा, अनसेलेक्ट नहीं कर पा रहे इस ऑप्शन को. सो दैट आप एक ऐसी मशीन पर डिप्लॉयमेंट कर रहे हो जिसके अंदर ऑलरेडी OS है और उसके अंदर दो पार्टीशन है, तो वो आपसे यहाँ पे सी ड्राइव के लिए पूछेगा या जिस ड्राइव को आप फॉर्मेट करना चाहते हो और उस ड्राइव में आप इंस्टॉल करना चाहते हो वो पार्टीशन पूछ रहे हैं. ठीक है, फिर यहाँ पे एक बेनिफिट और भी होता है कि आपका पार्ट आपका जो डाटा है अगर किसी दूसरे पार्टीशन में है तो इट विल नॉट डिलीट दैट डाटा. ठीक है, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट. यहाँ से ये पूछ रहे हैं एप्लीकेशन डिस्कवरी, ओके जस्ट क्लिक ऑन वार्निंग, एप्लीकेशन डिस्कवरी के अंदर है क्योंकि एप्लीकेशंस मिली नहीं है, सो क्योंकि हमने एप्लीकेशंस कोई ऐड ही नहीं करवाई, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट. यहाँ से हमसे ये नाम पूछ रहे हैं कि क्या नाम देना है, लाइक VM, लाइक Win10, डोमेन नेम, ओ आई एम सॉरी, डोमेन नेम, राइट. सो अगर आपसे ये पूछ रहे हैं वर्क ग्रुप में ज्वाइन करवानी है, डोमेन में ज्वाइन करवानी है, लाइक वर्क ग्रुप में हम चाहते हैं कि केवल डोमेन का ऑप्शन हाईलाइट हो, तो हम यहाँ से अपने जो ऑप्शंस हैं न्यू कंप्यूटर डिटेल्स कॉन्फ़िगर, तो यहाँ से हमसे ये पूछ रहे हैं, राइट. तो यहाँ से आपको जस्ट डोमेन पे सेलेक्ट करके लॉक कर देना है, तो वो आपसे वर्क ग्रुप का ऑप्शन जो है अलाउ नहीं करेगा सेलेक्ट करने के लिए. तो यहाँ से आपको डोमेन नेम, आईटी हब, ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट, आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो भी OU हमने ऐड करवाए थे वो आ रहे हैं, लाइक विंडोज़ 10 OU, हम चाहते हैं कि ये विंडो 10 की जो इमेज हम डिप्लॉय करने जा रहे हैं, इंस्टॉल करने जा रहे हैं, ये विंडो 10 के OU में आ जाए. ठीक है, कौन सा अकाउंट यूज होगा इसको डोमेन पे ज्वाइन करवाने के लिए, SCCM एडमिन. अभी हम इसको चेंज कर सकते हैं, अगर आप चाहते हो कि इसको चेंज ना कर पाए कोई तो वहाँ पे जस्ट इस आइकन को आप क्या कर दो, लॉक्ड. डोमेन ज्वाइन क्रेडेंशियल्स को आप यहाँ से लॉक कर दो. ठीक है, और फिर जस्ट आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है. यहाँ से जो हमने ग्रुप बनाए थे, लाइक राइट रिक्वायर्ड सॉफ्टवेयर लिस्ट माइक्रोसॉफ्ट एप्लीकेशन, एज ऑफ नाउ वी डोंट हैव एनी एप्लीकेशन एंड वी डिडंट एडिट एनी एप्लीकेशन, सो जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट, क्लिक ऑन फिनिश. सो गाइज वेट फॉर 5 to 10 minutes टू कम्प्लीट दिस. और अभी आप देख रहे हो यहाँ पे इट्स डाउनलोडिंग समथिंग. दिस इज MDT पेज, आप देख रहे हो अभी ये एक्चुअली 5 फेसेज होते हैं ड्यूरिंग OS इंस्टॉलेशन यूजिंग MDT एंड SCCM.
तो इट्स नाउ ऑन इंस्टॉल इमेज फेस और यहाँ पे आप डिटेल्स भी देख सकते हो. एज ऑफ नाउ दिस मशीन इज इन वर्क ग्रुप एंड दिस मशीन आई पी एड्रेस इज 192.168.0.101. द मैक एड्रेस इज दिस वन. सो दिस इज़ द टेम्पररी नेम ऑफ दिस मशीन मिन INT हाइफन समथिंग समथिंग. वंस इट विल इंस्टॉल OS एंड आफ्टर दैट इट विल एड दिस मशीन इन टू डोमेन एज पर आवर रिक्वायरमेंट कन्फिग्रेशन. सो आफ्टर दैट इट विल चेंज इट्स नेम विच इट विल चेंज इट्स नेम विच वी अर्लियर प्रोवाइडेड. सो नाउ इट्स इन फेस अप्लाई ऑपरेटिंग सिस्टम. So guys, till the time I am just pausing this video and जैसे complete होती है तो मैं दोबारा से start करूँ. It's asking restart now for us. Again it will take some time here. I will come back once it will do. So now it's on just a moment page. So here also we need to wait some more time. Let's pause again. So उसके बाद जो है हमारा ये पेज आया है जहाँ पे ये अभी इंस्टॉलेशन प्रोग्रेस में है और यूज टूलकिट पैकेज रनिंग विंडोज क्लाइंट. सो स्टेटस इंस्टॉल नाउ इट्स इंस्टॉलिंग सिस्टम सेंटर कॉन्फ़िगरेशन मैनेजर क्लाइंट पैकेज. So here it will also take some more time. Guys, finally we have completed deployment and once you will complete your deployment you can see the summary deployment complete and just click on deployment summary. It will show you the approximate time, your machine name, your domain name and the application status, but we don't have selected any applications. So just click on start Windows and let the machine to be login and we already checked machine is joined in domain, so you can log in with any account like let me log in with my domain account SCCM admin. So let's wait and come on our PowerPoint PPT. So we have created a task sequence with UDI based and आपने देखा कि how we configured, how we edit UDI wizard underscore config dot XML file. This is under MDT toolkit package scripts and UDI wizard under config MGR config.xml file. So according to configuration you will see the pages that you set during configuration of config.xml file. So this is my Windows 10 we have installed.
we will check the domain name. आप देख रहे हो यहाँ पे the vm-win10. This is the computer name that we set during deployment, and this is the my domain name, right? And you can see the version, the Windows 10 1803. So finally you have installed successfully, and you can see in your active directory as well कि आपके किस पर्टिकुलर ओयू में वो जो मशीन आई है अभी. ग्रेट, द विंडोज 10 ओयू के अंदर आप देख रहे हो vm-win10 जो हमने सेट किया था वो मशीन्स आ चुकी हैं. सो गाइज, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो, and please don't forget to subscribe my channel. If you have any doubt or if you want to give any suggestion for my improvement, please share, please comment. Definitely I will try to improve my videos. Thank you for watching.